फौलाद कहे, इंसान को इंसान टीपू ने शेर का जबड़ा फाड़ा है। मेरा टीपू शेर में सूर है, मेरा टीपू शेर में। मोहब्बत और भाईचारे की पहचान है टीपू, लड़ा जो डट के अंग्रेजों से वो सुल्तान है टीपू। और तासुब का जहर जितना उगलना है उगल ले तू, वतन की मिट्टी बोलेगी कि मेरी शान है टीपू।